आपने खतरों के खिलाड़ी तो मूवी देखी होगी। आज हम दिखाएंगे आपको किस तरीके से फाइट में लोगों के हाथ पैर टूट रहे हैं और लोगों के जबाड़े भी टूट जाते हैं, हाथ भी टूट जाते हैं। फाइट नहीं है, जान का खतरा है। देखेंगे वो पसली भी टूट जाएगी। पंचिंग कितना खतरनाक है, अगर दूर पसली लगा दिए तो बढ़िया है। ये जो आजकल के लोंडे ये पर हरियाणी गानों पर घूमते फिरते हैं ना, अगर ऐसे ऐसे को मार देना एक पंच, अगर मार दिया तो सेट हो जाएंगे। ठीक है, ऐसे ऐसे हैं ये लौंडे आजकल के जो घूम रहे हैं ना, ये टच कर रहे हैं, गाने की सर्च कर रहे हैं, बदमाशी वाले गाने गा रहे हैं। और ये माहौल जो चल रहा है ना आजकल, ऐसे ऐसे को पंच मार दिया तो दो मिट्टी में मिनट हो जाएंगे, दोनों मिट्टी में